हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों ये मैंने स्ट्रीम ऑडियो से बाय किया हुआ है प्रोफेशनल ऑडियो प्री एम्पलीफायर। बहुत बड़ा साइज में, बहुत लंबा है, बहुत सारे पोटेंशियोमीटर लगाए हुए हैं दोस्तों। तो उसका वीडियो तो उन्होंने ऑलरेडी यूट्यूब पर रखा है, इसलिए ज़्यादा उसमें तो दिखाने का कुछ है नहीं। इसमें 55-32 वाला सारा आईसी लगाया हुआ है पूरा। इसमें कोई वो 44-46 वाला आईसी नहीं है, रेगुलर आईसी है सब। 55-32 वाला सारा आईसी लगाया हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों उसमें ये ग्रेनर कंट्रोल करने के लिए भी लगाया हुआ है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं गेन कंट्रोलर। पूरा वीडियो में उन्होंने सब कुछ बताया हुआ है, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेता, मैं डायरेक्ट साउंड टेस्ट पर जाता हूँ उसके। तो दोस्तों पहले मैं एम्पलीफायर से उसका ओरिजिनल साउंड सुनाऊँगा जो मैं बजाने वाला हूँ उसका, और उसके बाद उसके थ्रू वही साउंड, वही वॉल्यूम और वही सिचुएशन में आपको सुनाऊँगा, जिससे आपको कंपैरिजन करने में थोड़ा अच्छा रहे। तो दोस्तों मैं पहले एम्पलीफायर का बाईपास बिना बास ट्रबल वाला साउंड जो एम्पलीफायर से डायरेक्ट स्पीकर में जाता वही साउंड आपको सुनाता हूँ। उसके बाद इसके थ्रू मैं आपको वही साउंड में उसके थ्रू आपको सुनाऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी मैं वही साउंड, वही यहाँ पर रख के, इसको यहाँ पे मैंने रखा था, आपको देखा होगा, वही मैं आपको डायरेक्ट उसके थ्रू आपको सुना रहा हूँ। मैं सॉन्ग ऑन कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों आपने सुन लिया, गेन बढ़ाता है, बेस भी बढ़ाता है, अच्छा स्मूथ साउंड दे रहा है। तो इस तरह से ये पूरा दोस्तों वीडियो था। तो पहले मैंने डायरेक्ट सुनाया कि बिना ये बोर्ड लगाए कैसा साउंड आता है, और ये बोर्ड लगाने के बाद कैसा साउंड आता है, वो मुझे सिर्फ आपको दिखाना था, इसलिए मैंने पूरा वीडियो बनाया दोस्तों। ये मेरा अपना ओपिनियन है, आप अपनी तरह से सोच सकते हो, आपके स्पीकर और एम्पलीफायर शायद अलग हो सकते हैं। तो मैं कुछ इतना ही कह सकता हूँ कि अच्छा एम्पलीफायर है, लेकिन थोड़ा स्मूथ बेस होता तो थोड़ा अच्छा होता, क्योंकि इंग्लिश गाने सभी बेस वाले होते हैं, इसलिए कुछ ज़्यादा पता नहीं चलता। लेकिन ये ट्रबल और बेस को गेन करता है, वही सही है। मैंने कोई पोटेंशियोमीटर ये एडजस्टमेंट करने का कुछ घुमाया नहीं है, जैसा था वैसा ही रहने दिया है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा वीडियो कैसा लगा और साउंड कैसा लगा वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।